तो गाइस जैसा व्हाट्सएप को ओपन करके किसी भी बंदे को आप यहाँ पे गाइस कोई वॉइस नोट रिकॉर्ड करके सेंड करते होगे, मैं आपको पे करके दिखाता हूँ। सेंड कर देते होगे, जैसे गाइस आप अपनी ऑडियो को यहाँ पे चला के देखते होगे तो गाइस यहाँ पे आपको आवाज़ नहीं आती होगी। चलो करके दिखाता हूँ। सो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस यहाँ पे कहीं पे भी आवाज़ नहीं है। गाइस अगर आपको कोई बंदा भी सेंड करता है तो भी गाइस यहाँ पे आवाज़ नहीं आती है। गाइस अगर आप यहाँ पे किसी को वॉइस नोट सेंड करते हो या फिर कोई भी आपको वॉइस नोट सेंड करता है और आपको यहाँ पे आवाज़ नहीं आती है रिकॉर्ड करने के बाद भी, तो गाइस आप इस वाली प्रॉब्लम को अपने व्हाट्सएप से गाइस कैसे ठीक कर सकते हो, आज की इस वीडियो में आपको बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। गाइस अगर आप इस वाली वीडियो को शुरू से लेकर बिल्कुल लास्ट तक देख लोगे तो गाइस आपकी ये वाली प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। बस गाइस आपको वीडियो को शुरू से लेके बिल्कुल लास्ट तक देखना है और गाइस मैं आपको जितनी भी सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा आपको सारी सेटिंग्स को करना है। तो गाइस सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। ठीक है, फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। गाइस बिल्कुल नया तरीका बताने वाला हूँ, बिल्कुल ध्यान से देखना है। ठीक है, और गाइस मैं आपको अभी जो लास्ट वाली ट्रिक बताऊंगा गाइस वो सबसे ज़्यादा काम करती है, तो गाइस वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना। सो गाइस अभी क्या करना है, ऐसे आपको ऐप्स वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है। ठीक है, जैसे आप पे क्लिक करोगे ऐसे आप आपको मैनेज ऐप्स वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है। गाइस आपके फ़ोन में आपने जितने भी यहाँ पे ऐप डाउनलोड करके रखोगे यहाँ पे आपको सारे देखने के लिए मिलेंगे। गाइस यहाँ पे आपको व्हाट्सएप को चूज़ करना है। तो मुझे यहाँ पे व्हाट्सएप मिल चुका है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। गाइस क्लिक करने के बाद सबसे पहले क्या करना है, गाइस आपको फोर्स स्टॉप करना है। ठीक है, इस वाले ऑप्शन क्लिक करके फिर आपको भी ओके वाला ऑप्शन क्लिक करना है, फिर आपको भी क्लियर डाटा वाला ऑप्शन क्लिक करना है, ये जो दिख रहा है। पर गाइस आपको सिर्फ क्लियर कैसे करना है, इस वाले ऑप्शन क्लिक करके। ठीक है, और आपको भी ओके वाला ऑप्शन क्लिक करना है। गाइस अगर आप पे क्लियर डाटा कर दोगे तो आपकी जितनी भी चैट होंगी यहाँ पे गाइस सारी डिलीट हो जाएंगे। तो गाइस बस आपको क्लियर कैसे करना है। ठीक है, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ आपको इस टाइम ऐसे ही करना है। ठीक है, गाइस इतना काम करने के बाद अभी क्या करना है, गाइस यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन क्लिक करना है, परमिशन वाले ऑप्शन। ठीक है, इस वाले पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे गाइस आपको यहाँ पे ये देखना है कि अगर गाइस आपने यहाँ पे पहले से ही परमिशन नहीं दे के रखी है तो गाइस आपको सबको अलाउ करना पड़ेगा। सो आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस मैंने यहाँ पे सारी परमिशन दे के रखी है। ठीक है, पर गाइस मैंने यहाँ पे इन तीनों चीज़ के यहाँ पे परमिशन नहीं दी है। तो गाइस आपको क्या करना है, आपको पे ऐसे क्लिक करना है और आपको पे अलाउ वाला ऑप्शन क्लिक करना है। जितनी भी गाइस आपने यहाँ पे परमिशन नहीं दे के रखी है सबकी परमिशन आपको पे ऐसे करके दे देना है। ठीक है, सो जैसे यहाँ पे एसएमएस की भी परमिशन दे देता है, गाइस अभी परमिशन भी हो चुकी है। गाइस इतना काम करने के बाद अभी क्या करना है, आपको अपने फ़ोन के प्ले स्टोर को ओपन करना है। ठीक है, और गाइस यहाँ पे आपको ये देखना है कि अगर गाइस आपके व्हाट्सएप का यहाँ पे अपडेट आ रहा है तो गाइस आपको पे व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है। गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे व्हाट्सएप का यहाँ पे अपडेट आ रहा है। ठीक है, तो गाइस मैं यहाँ पे अपडेट भी कर लेता हूँ। गाइस सारा कुछ आपको बिल्कुल लाइव करके दिखाने वाला हूँ। ठीक है, तो गाइस वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करना और बिल्कुल लास्ट देखना। सो गाइस यहाँ पे अपडेट भी हो चुका है, फिर आपको पे ओपन वाला ऑप्शन क्लिक करना है और गाइस यहाँ पे अपडेट हो चुका है। ठीक है, अभी गाइस सबसे लास्ट में क्या करना है, गाइस जो गाइस सबसे ज़्यादा काम करता है आपको अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करना है। ठीक है, स्विच ऑफ करने के बाद गाइस आपको भी 1 मिनट के बाद फिर से ऑन करना है। जैसे गाइस आप पे ऑन करोगे मैं आपको भी करके दिखाता हूँ, और गाइस जैसे आप पे किसी को भी जाके वॉइस नोट रिकॉर्ड करके सेंड करोगे, चलो आपको करके भी दिखाता हूँ। गाइस रिकॉर्ड करने के बाद जैसे आप पे चला के देखोगे, हेलो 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 हेलो। सो गाइस आप यहाँ पे देख तो यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे आवाज़ आ चुकी है। ठीक है, तो गाइस आपको पे सेम ऐसे करना है जैसे मैंने आपको बता दिया। और गाइस अगर आपको पे कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो गाइस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक एक बार और जाके देखो, गाइस ये वाली प्रॉब्लम आपकी 100% सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस अगर आपको वीडियो चलेगा तो गाइस वीडियो को लाइक करना और गाइस ऐसे वीडियोस के लिए इस वाले चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी साइड जरूर से कर देना। गाइस वीडियो कैसे लगा हमें कमेंट करके जरूर से बताना।